दोस्तों, यह मुन्नी अपने पापा के साथ घूमने के लिए जाती है, लेकिन तभी मुन्नी का पाँव गटर में फंस जाता है और नीचे गिर जाती है, जिसको देखकर पापा पूरी तरह घबरा जाते हैं। उधर इस गटर के अंदर बहुत बड़ा मगरमच्छ रहता है, जो मुन्नी को खाने के लिए मुन्नी की तरफ तोड़कर जाता है, लेकिन तभी पीछे से पापा आ जाते हैं और मगरमच्छ को पकड़ लेते हैं। तब मुन्नी पापा को देख बहुत रोती है। तब पापा उस मगरमच्छ से घंटों तक लड़ते हैं, लेकिन तभी उनकी आवाज को गटर में काम करने वाले वर्कर सुन लेते हैं और दौड़ कर आते हैं और मुन्नी को बचा लेते हैं। उधर पापा मगरमच्छ से लड़ते लड़ते थक जाते हैं, लेकिन पापा मुन्नी के लिए मगरमच्छ से लड़ना जारी रखते हैं। तब मगरमच्छ पापा को जमीन पर गिरा देता है, लेकिन अब पापा ने जो किया उसे देखने से पहले लड़की के लिए तो आप भी बार बार के लाइक करते हो, लेकिन आज देखते हैं पापा के लिए कौन कौन लाइक सब्सक्राइब करता है। तब पापा मगरमच्छ को हरा देते हैं और मुन्नी की जान बचाकर वापस से घर आ जाते हैं।